ناظرین طلبہ اور طالبات مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی نشست میں میں سید نجم الحسن آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں آج کا موضوع ہے ویکٹرز اور ویکٹر کیلکولس یہ بی اے سی سال دوم میں پڑھایا جاتا ہے ویکٹرز ریاضی اور طبیعت میں بہت اہمیت رکھتے ہیں اور آج ہم اسی پر گفتگو کریں گے طبیعت میں یہ مانا جاتا ہے کہ کوئی بھی فزیکل کوانٹیٹی یا تو سکیلرز سے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں یا ویکٹرز سے سکیلر میں صرف ایک نمبر ہوتا ہے جو اس کی ضخامت بتاتا ہے اور ویکٹرز میں ضخامت بھی ہوتا ہے اور سمت بھی ہوتا ہے اور اسی لیے ہم تیر سے پیش کرتے ہیں اس تیر کی لمبائی اس کی ضخامت بتاتی ہے اور ڈائریکشن وہ تیر کس طرف دیکھ رہا ہے وہ بتاتا ہے تو اگر یہ ایک ویکٹر اے ہے اور یہ دوسرا ویکٹر بی ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ویکٹر اے بڑا ہے اور اس سمت میں ہے اور ویکٹر بی چھوٹا ہے اسی لیے ہم چھوٹے لائنز بنا رہے ہیں اور وہ دوسرے سمت میں ہیں اگر ہم ایک اور ویکٹر بنائیں جو بالکل بی کے برابر ہو لیکن اس کی سمت الٹی ہو تو یہ مائنس بی ویکٹر ہوگا اور ہم ان ویکٹروں کو جمع بھی کر سکتے ہیں اور جمع کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر ویکٹر بی کو میں یہاں سے منتقل کروں یہاں پر اس طرح سے کہ اس کا نہ تو سمت بدلے گا نہ تو اس کی سائز بدلے گی تو یہ ویکٹر بی اور یہ ویکٹر بی بالکل ایک ہی ہے اور اے پلس بی جو ہو رہا ہے وہ چنانچہ یہ ویکٹر سی ہے جو اے اور بی کا جمع ہے اس طرح ہم ویکٹرز کو ایڈ کر سکتے ہیں اور اگر کوئی ویکٹر جس طرح اے ہے اس کو میں دو سے بڑھا دوں تو ہم کو ویکٹر یہ بنے گا جو اے کے ڈائریکشن میں ہی ہوگا وہی سمت میں ہوگا لیکن دو گنا بڑا ہوگا اور اگر میں مائنس ٹو سے کر اس کو کرتا تو جو ویکٹر ملتا ہم کو وہ دو گنا بڑا اے سے ہوتا لیکن بالکل الٹی سمت میں ہوتا اس طرح ہم ویکٹرز کی جمع کر سکتے ہیں اور یہ نمبر سے ملٹیپلائی بھی کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں سکیلر ملٹیپلیکیشن اب اس کے مثال ویکٹر کی مثال ہے قوت فورس یا ویلوسٹی کس رفتار سے ہم کس سمت میں جا رہے ہیں اور سکیلر کی مثال ہے درجہ حرارت ٹیمپریچر یا ماس آف اے باڈی اور تو اس طرح ہمارے پاس دو ہیں ایک تو سکیلر ہیں اور ویکٹر ہیں سکیلر کا صرف ایک کی ضخامت صرف ضخامت ہوتی ہے ویلیو ہوتی ہے اور ویکٹرز کی ضخامت بھی ہوتا ہے سمت بھی ہوتا ہے اس مثال کے حوالے کے ساتھ ہم یہ سمجھ سکتے ہیں سمجھیے ہمارے پاس ایک ندی ہے جو بہہ رہی ہے ویلوسٹی وی سے اور اگر کوئی لڑکا تیر رہا ہے ویلوسٹی یو سے تو ان کی ریزلٹنٹ ویلوسٹی جو ہوگی وہ وی پلس یو اس طرح کی ہوگی اور ہمیں فرق نہیں پڑتا یہ وی کو ہم یہاں لکھیں یا وی کو ہم یہاں لکھیں اور یو کو بھی جب تک ہم ان کو منتقل کیے اس طرح کہ اس کا نہ تو ضخامت بڑھ رہی ہے نہ تو اس کا سمت بڑھ رہا ہے
तो हम ये दो वेक्टर बिल्कुल एक ही मानते हैं, जैसा ये वेक्टर यू की तरह है और ये वी वेक्टर वी की तरह है, और यहाँ पर भी जो हमारा रिजल्टेंट आएगा वो बिल्कुल वही होगा जो पहले आया था। एक प्रोडक्ट है जिसको हम डॉट प्रोडक्ट बोलते हैं, और स्केलर प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट, इसको स्केलर प्रोडक्ट भी कहा जाता है, जो दो वेक्टर ए और बी के दरमियान डिफाइन होता है इस तरह से। यहाँ पर हम ए वेक्टर का सिर्फ ज़खामत ले रहे हैं और उसी तरह बी वेक्टर की भी हम सिर्फ ज़खामत ले रहे हैं, और कोसाइन थीटा, जो थीटा है ये एंगल ए और एंगल बी के बीच का, अगर वेक्टर ए ये है हमारा और वेक्टर बी ये है, तो इनके बीच का जो एंगल थीटा है वो हम यहाँ लिख रहे हैं, इसको कहते हैं स्केलर प्रोडक्ट। और इसका मतलब ये है कि हम बी को ए पर प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो ये आप देखेंगे ये बी कॉस थीटा है, बी कॉस थीटा और ए का मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा। और अगर थीटा हमारा ज़ीरो है, यानी कि ए और बी एक ही सिमत में हैं, तो फिर वाज़े है कि ए डॉट बी हमारा सिर्फ ए का जो मैग्नीट्यूड है और बी की मैग्नीट्यूड है वो ही आएगा, क्योंकि कॉस ऑफ ज़ीरो वन होता है। और इसी तरह अगर थीटा को हम 90 डिग्रीज लेंगे, तो ए डॉट बी ज़ीरो बन जाएगा, क्योंकि कॉस 90 ज़ीरो है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ए डॉट बी ज़ीरो है तो ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर हैं, दो 90 डिग्रीज पर हैं। चलिए अब हम दो ऐसे वेक्टर को देखेंगे जो हमें बहुत काम आएंगे आगे। एक तो इकाई वेक्टर, अगर कोई वेक्टर ए है जिसकी ज़खामत या मैग्नीट्यूड कहिए या लेंथ कहिए, अगर ये एक है तो ये इकाई वेक्टर है या यूनिट वेक्टर कहा जाता है, यूनिट वेक्टर। और अगर इसका मैग्नीट्यूड ज़ीरो होगा तो ये सिफर वेक्टर या नल वेक्टर कहा जाता है, नल वेक्टर या ज़ीरो वेक्टर। ये इकाई वेक्टर जो हम देख रहे हैं ये हमें बहुत ज़रूरी होगा जब हम वेक्टर्स को एक और तरीके से लिखेंगे, टू डायमेंशनल प्लेन में दो जहती वेक्टर देखेंगे। अगर कोई वेक्टर ए है जो दो डायमेंशन में हो, तो इसके लिए हमको दो ऐसे डायरेक्शन होना चाहिए, समझिए इसको हम एक्स लिखें और इसको वाई, और ये हमारा ज़ीरो है। तो हम एक इकाई वेक्टर लेते हैं एक्स के सिमत में जिसको आई कहते हैं, और एक इकाई वेक्टर जे लेते हैं वाई के डायरेक्शन में, और हम यहाँ पर एक्स और वाई इस तरह ले रहे हैं कि एक्स और वाई दोनों एक दूसरे से 90 डिग्रीज पर हैं, ऑर्थोगोनल हैं। अगर ये वेक्टर ए हमारा वेक्टर ए अगर ये वेक्टर होगा, तो हम देखेंगे कि यहाँ पर ये अगर ए एक्स है और ये हमारा ए वाई है, तो हम ए को ए एक्स आई और ए वाई जे की तरह लिखेंगे, और उसी तरह वेक्टर बी को भी बी एक्स आई और
बी वाई जे, यानी कि ये बी को हम प्रोजेक्ट करेंगे एक्स में और ये जो होगा वो बी एक्स है, और जब बी को प्रोजेक्ट करेंगे वाई में तो बी वाई हमारा ये है। और अब हम जो स्केलर प्रोडक्ट पहले देखे थे उसको एक और बार इस नोटेशन में देखेंगे, और ये होगा ए एक्स आई प्लस बी वाई जे डॉट बी एक्स आई प्लस बी वाई जे। और हम इसको अगर खोलेंगे तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर ये दूसरे से, इसी तरह ये कंपोनेंट बी एक्स आई से होगा और बी जे, तो हमारा ये बनता है ए एक्स बी एक्स आई डॉट आई ए एक्स बी वाई आई डॉट जे बी वाई बी एक्स जे डॉट आई बी वाई जे डॉट जे। हम जानते हैं कि आई इकाई वेक्टर है, यूनिट वेक्टर है, इसीलिए आई डॉट आई जो है वो वन वन और इनके बीच में कॉस एंगल ज़ीरो है और ये हमारा वन बनता है। उसी तरह जे डॉट जे भी एक होगा, लेकिन आई डॉट जे, आई और जे दो ऐसे वेक्टर हैं जो एक दूसरे से 90 डिग्रीज पर हैं, तो कॉस 90 जो ज़ीरो होगा, इसलिए आई डॉट जे ज़ीरो होगा, सिफर वेक्टर। उसी तरह जे डॉट आई भी सिफर होगा। तो ये इस्तेमाल करते हुए हम देखते हैं कि ए डॉट बी, स्केलर प्रोडक्ट ए डॉट बी बच गया, ये तो ज़ीरो हो जाएगा, उसी तरह ये भी ज़ीरो हो जाएगा, और आई डॉट आई वन, सो ए एक्स बी एक्स प्लस बी वाई बी वाई, ये हमारा डॉट प्रोडक्ट है। और बहुत आसान है हमको अब काम करना। एक अगर हम एग्ज़ाम्पल लेंगे जहाँ पर समझिए वेक्टर है, हम एक लेंगे एक पॉइंट है जो 2, 1 पर हो, तो ये जो वेक्टर हमारा बनेगा, ये जो वेक्टर हमारा ए है, 2i + 1j, और समझिए एक और वेक्टर है हमारा जो 5, 5, 2 पर हो, तो ये वेक्टर जो b हम से बताएंगे वो b वेक्टर हो जाएगा 5i + 2j, और a डॉट b बहुत आसान है, 2 × 5 = 10 प्लस 1 × 2 = 2, और ये हमारा 12 हुआ। और आप देख रहे हैं कि जब हम डॉट प्रोडक्ट लेते हैं दो वेक्टर्स का तो हमको एक स्केलर आता है, एक नंबर आता है, वेक्टर नहीं होता है। क्रॉस प्रोडक्ट डिफाइन करने से पहले हमको तीन जहती वेक्टर्स को देखना होगा, हमको 3-dimensional स्पेस में काम करना होगा। तो जिस तरह हम शुरू किए थे, एक एक्स डायरेक्शन था, एक वाई डायरेक्शन था, जो एक दूसरे से 90 डिग्रीज पर थे, और अब हमारे पास तीसरा डायमेंशन है जेड, जिस तरह इस कमरे की लंबाई है, चौड़ाई है और उसकी हाइट है। तो हम यूनिट वेक्टर एक्स डायरेक्शन में आई लेते हैं, यूनिट वेक्टर वाई डायरेक्शन में जे से रिप्रेजेंट करते हैं, और यूनिट वेक्टर जेड में के से करते हैं। और अब हम इस 3-dimensional स्पेस में कोई भी वेक्टर, इसके लिए हमको 3 कोऑर्डिनेट होंगे। एक जब हम इसको प्रोजेक्ट करेंगे
एक्स वाई प्लेन में और ये लाइन को प्रोजेक्ट करेंगे एक्स में और इसको फिर प्रोजेक्ट करेंगे वाई में और इसको प्रोजेक्ट करेंगे जेड में. तो ये जो वेक्टर हमारा ए है वो होगा ए एक्स आई ए वाई जे और ए जेड के, जहाँ पर I, J और K इकाई वेक्टर हैं और तीनों ऑर्थोनॉर्मल हैं. उसका मतलब I स्क्वायर बेसिकली है I डॉट I, उसी तरह J स्क्वायर इज J डॉट J और K स्क्वायर ये सारे वन हो गए. लेकिन I डॉट J, J डॉट K और K डॉट I ये सिफर वेक्टर होगा, ज़ीरो वेक्टर. ये बताते हैं कि आई जे और के ऑर्थो नॉर्मल हैं और ये हमारा और बेसिस भी हो जाता है. यानी कि ये जो हम चुने हैं आई जे के, ये सारे थ्री डायमेंशनल स्पेस को स्पैन करता है. यानी कि हर वेक्टर जो थ्री डायमेंशन में हो वो हम आई जे और के में लिख सकते हैं. तो अब हमारे पास अगर एक वेक्टर ए है जो हम ऑलरेडी लिख चुके हैं ए एक्स ए वाई ए जेड के और बी बी एक्स आई प्लस बी वाई जे प्लस बी जेड के, तो डॉट प्रोडक्ट हम फिर एक और बार देख लेंगे. ये बहुत आसान है, ये होगा ए एक्स बी एक्स ए वाई बी वाई ए जेड बी जेड. और क्रॉस प्रोडक्ट जो हमारा है ए क्रॉस बी, ये हो जाएगा, इसका सब में आसान तरीका है, एक डिटर्मिनेंट लिखें आई जे के और कंपोनेंट पहले वेक्टर के कंपोनेंट्स ए ए वाई ए जेड लिखेंगे और दूसरे वेक्टर के बी एक्स बी वाई बी जेड लिखेंगे. और इसको जब हम खोलेंगे डिटर्मिनेंट को तो आई आएगा, इन दो को मल्टीप्लाई करेंगे ए वाई बी जेड ये दो को और इस ये माइनस करेंगे बी वाई ए जेड. फिर हम लेंगे J को और इस कॉलम को और इस रो को छोड़कर बाकी के देखेंगे तो हम लेंगे बी एक्स ए जेड माइनस ए एक्स बी जेड और फिर K होगा जहां हम ये कॉलम और ये रो को छोड़ेंगे और ए एक्स बी वाई माइनस बी एक्स ए वाई. ये हो गया हमारा क्रॉस प्रोडक्ट ए क्रॉस बी. और इसको हम इस तरह से भी डिफाइन करते हैं ए क्रॉस बी इज ए की ज़खामत बी की ज़खामत साइन थीटा. डॉट प्रोडक्ट में कॉस थीटा था, यहाँ पर हम साइन लेते हैं. और ये जो वेक्टर ए क्रॉस बी है ये एक वेक्टर है. पहले हम जब डॉट प्रोडक्ट देखे थे ए डॉट बी एक स्केलर था, ये स्केलर है, इसमें सिर्फ ज़खामत होती है सिम्प नहीं होती. लेकिन यहाँ पर डायरेक्शन भी होता है और ये डायरेक्शन ए बी के प्लेन का परपेंडिकुलर में होता है. तो ए बी के जो वेक्टर एन है ये n परपेंडिकुलर है a और b के दोनों को. इस तरह से हम क्रॉस प्रोडक्ट डिफाइन करते हैं. फंक्शंस तो आप जानते हैं, अगर हम एक फंक्शन रियल वैल्यूड फंक्शन लें जो रियल नंबर लेकर कोई रियल नंबर देता हो, जिस तरह यहाँ से मैं कोई एक लूँ x
और यहाँ जब जाऊँगा तो मुझे ये फंक्शन एफ वाई भी एक रियल नंबर होता है, ये रियल वैल्यूड फंक्शन है। इसका डिफ्रेंसीशन और इंटीग्रेशन आप सीख चुके हैं, लेकिन अगर मैं एक दूसरा फंक्शन लूँ एफ जो एक रियल नंबर को एक वेक्टर बनाता हो, वेक्टर वैल्यूड फंक्शन, राइट। ये तो हमारा हुआ रियल वैल्यूड फंक्शन, लेकिन अब हम देखना चाहते हैं कि अगर ये वेक्टर वैल्यूड फंक्शन हो तो हम क्या इसमें कैलकुलस कर सकते हैं, डेरिवेटिव निकाल सकते हैं, इंटीग्रेट कर सकते हैं या नहीं। हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, और उसी तरह कर सकते हैं जैसे हम स्केलर वैल्यूड फंक्शन से करते हैं। जिस तरह अब ये जो यहाँ से ये जो फंक्शन है, कोई एक्स एक रियल नंबर लेगा और हमको एक एफ ऑफ एक्स देगा जो एक वेक्टर होगा। तो ये जो फंक्शन एफ है वो वेक्टर वैल्यूड फंक्शन है, इसीलिए मैं ऊपर उस पर एक तीर बना रहा हूँ। और ये फंक्शन के भी चूँकि वेक्टर है, इसके भी कंपोनेंट होंगे, आज़ाद होंगे, एफ वन आई प्लस एफ टू जे प्लस एफ थ्री के, या आसानी के लिए हम ये लिखेंगे एफ एक्स आई एफ वाई जे एफ जेड के। तो ये एफ एक्स एफ वाई एफ जेड ये कॉम्पोनेंट्स हैं वेक्टर वैल्यूड फंक्शन के, आई जे और के डायरेक्शंस में। और अगर हमको इसका डेरिवेटिव निकालना है इस फंक्शन का विद रिस्पेक्ट टू टाइम टी, तो ये हमारा होगा डी एफ ऑफ एक्स बाई डी टी आई डी एफ ऑफ वाई डी टी जे डी एफ ऑफ जेड डी टी के। तो ये हम यहाँ पर बिल्कुल वही रूल इस्तेमाल कर रहे हैं जहाँ पर डिफ्रेंसिएशन के जो प्रॉपर्टीज़ हैं, डी ऑफ डी टी अगर दो फंक्शंस के बीच में हैं तो डी यू बाई डी टी प्लस डी वी बाई डी टी, और दूसरा अगर डी बाई डी टी इज़ यू वी तो डी यू बाई डी टी, वी को वैसे ही छोड़ते हैं, फिर u डी वी बाई डी टी। ये दो रूल जो हम सीखे हैं डिफ्रेंसीशन में वही हम अप्लाई कर रहे हैं। और तो उसूलन आप कहेंगे कि डी एफ बाई डी टी आई प्लस एफ एक्स डी आई बाई डी टी होना चाहिए, लेकिन चूंकि i कॉन्स्टेंट यूनिट वेक्टर है डी आई बाई डी टी ज़ीरो होगा, इसीलिए हम दूसरा कॉम्पोनेंट लिखे नहीं। हमारे पास डी एफ एक्स बाई डी टी आई डी एफ एक्स बाई डी टी जे डी एफ एक्स बाई डी टी के। डेल ऑपरेटर है आई डो बाई डो एक्स प्लस जे डो बाई डो वाई प्लस के डो बाई डो जेड, ये हमारा डेल ऑपरेटर है। और अगर हमारे पास एक फंक्शन वेक्टर वैल्यूड फंक्शन है एफ जो हम एफ ऑफ एक्स आई एफ ऑफ वाई जे एफ ऑफ जेड के से लिखेंगे, तो हम यहाँ पर दो चीज़ें कर सकते हैं, एक तो डेल डॉट एफ और दूसरा हम डेल क्रॉस एफ, इसको बोलते हैं डाइवर्जेंस ऑफ एफ, और ये हुआ हमारा डेल ऑपरेटर है आई डो बाई डो एक्स जे डो बाई डो वाई प्लस के डो बाई डो जेड डॉट एफ लिखेंगे अब जो है एफ ऑफ एक्स आई एफ ऑफ वाई जे प्लस एफ ऑफ जेड के। और
जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे उसी तरह आई डॉट आई एक होगा, आई डॉट जे ज़ीरो होगा, जे डॉट के ज़ीरो होगा, जे स्क्वायर के स्क्वायर वन, तो हमारा ये बनता है डो एफ ऑफ एक्स डो एक्स आई डॉट आई एक है तो नहीं लिखेंगे उसको, डो एफ वाई बाय डो वाई प्लस डो एफ जेड बाय डो जेड, ये हमारा हुआ डाइवर्जेंस ऑफ एफ, और इसको बोलते हैं कर्ल ऑफ एफ, कर्ल ऑफ एफ, ये भी इसी तरह लिखेंगे हम, पहले डेल ऑपरेटर आई डो बाय डो एक्स प्लस जे डो बाय डो वाई प्लस के डो बाय डो जेड, लेकिन यहाँ हमारे पास क्रॉस प्रोडक्ट है और एफ तो हुआ हमारा एफ एक्स आई एफ वाई जे एफ जेड के, और ये हो जाएगा आई जे के डो बाय डो एक्स डो बाय डो वाई डो बाय डो जेड और एफ ऑफ एक्स एफ वाई एफ जेड, और जब ये डिटर्मिनेंट को खोलेंगे तो ये आएगा आई इंटू ये दो, यानि कि डो एफ जेड बाय डो वाई माइनस डो एफ वाई बाय डो जेड प्लस जे डो जेड ऑफ एफ ऑफ एक्स माइनस डो एफ जेड ऑफ डो एक्स, और के का कॉम्पोनेंट होगा डो एक्स ऑफ एफ ऑफ वाई माइनस डो वाई ऑफ एफ ऑफ एक्स, ये हमारा कर्ल। आज हमारे प्रोग्राम में हम पहले तो वेक्टर और स्केलर को डिफाइन किए और देखे कि क्या है, और हम देखे कि कुछ फिजिकल क्वांटिटीज़ स्केलर की तरह रिप्रेजेंट होते हैं, जैसे टेम्परेचर दर्जा हरारत, और कुछ वेक्टर्स हैं जैसे फोर्स है या वेलोसिटी है। फिर हम बताए हैं कि वेक्टर्स को किस तरह हम ऐड कर सकते हैं, ये बात जानना ज़रूरी है, याद रखना ज़रूरी है कि वेक्टर का सिम्स भी होता है और ज़खामत भी होती है, स्केलर का सिर्फ ज़खामत सिर्फ मैग्नीट्यूड होती है, और हम देखें किस तरह वेक्टर्स को ऐड कर सकते हैं, किस तरह उनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। हम दो किस्म के वेक्टर प्रोडक्ट्स देखे हैं, एक तो स्केलर प्रोडक्ट डॉट प्रोडक्ट भी कहा जाता है, और वेक्टर प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट भी देखा जाता है। फिर हमने देखा कि वेक्टर वैल्यूड फंक्शंस का डेरिवेटिव कैसा लिया जाता है, और दो अहम एक डेल ऑपरेटर डिफाइन किया गया था, और हम डाइवर्जेंस ऑफ वेक्टर वैल्यूड फंक्शन और कर्ल ऑफ वेक्टर वैल्यूड फंक्शंस देखे हैं। अगले प्रोग्राम में हम और आगे बढ़ेंगे, देखेंगे इसको किस तरह तबियात में रियाजी में इस्तेमाल किया जाता है। शुक्रिया।